أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. This video is in English as well as in Urdu language. Kindly read the descriptions given below. ये वीडियो इंग्लिश में भी है और उर्दू लैंग्वेज में भी है. डिस्क्रिप्शंस नीचे दिए गए हैं, पढ़िए. ओ मुस्लिम्स, ओ नॉन मुस्लिम्स, आई हैव गिवन द प्रूफ्स फ्रॉम ऑल होली बुक्स दैट आई एम द जीसस क्राइस्ट रीबॉर्न एज महदी अलैहिस्सलाम एंड आई एम कॉल्ड एज लॉर्ड शिवा, वेंकटेश्वरा, नरसिम्हा, कल्कि अवतार, दत्तात्रेय, खांडोबा. Among Hinduism, by mistake they are worshipping our images in advance, and I was called as, means I was a future to come, now I have arrived, so I was called as Zeus among Greeks, God among Jupiter, God among Romans, and Osiris among Egyptians, and Tibet among Tibetans, I was called as Jaisal Khan. Among Buddhism, I am called as Buddha, Maitreya, the new Buddha. And among Muslims, I am called as Isa Masi, Mahdi alayhi salam. Among Jews, I am called as Messiah bin David, Messiah son of King David. And among Christians, I am called as Jesus Christ of Second Coming. So I have given the proofs that I am the Messiah, Mahdi alayhi salam. I have arrived now. Same prophecies are available with the Hinduism. By mistake they started worshipping our images in advance before our birth because our predictions of coming were in the form of stories and the picture language, the pictorial language. Okay? So the Antichrist, the my rival group, the Masih Dajjal, the false Messiah group is Mirza Ghulam Ahmad Khadini Jamaat Ahmadiyya, the entire cult. And the Dawatul Arz, the peacock, is proof from all holy books and it has spoken in my favor. Now there is no question of asking, are you the Messiah or not? Are you the one who was supposed to come as the last savior or not? Okay, there is no need of questions anymore. Just you have to do is, what you have to do is, just believe me, follow me, become my member or else go to hell. I am not telling this. If you don't become my follower, if you don't become a member of my group, and if you don't fund me with your income for the sake of the holy work, so that I can bring the economic peace in the world, economic equality in the world, and universal peace among the world, and make everybody easy to enter into heaven. If you don't do this, you go to hell. It is the prophecy mentioned. Means if you don't do this, you will go to hell. This is what the holy books, Quran, Hadith, all prophets and all the Bible says. Even the books of Hinduism and other holy books says. Do you accept me as Messiah Mahdi alayhi salam or not? There is no other question at all. Accept or reject. After the witnesses of the, after the speaking of the Dharmadullah, the beast of the earth, the peacock in my favor, certifying me as Messiah Mahdi alayhi salam, the last savior. There is no question left because already I have given you the proofs of the Masih Dajjal, proofs of me being the Messiah with all identification proofs I have given, and the proofs of the Dawatullah already I have given. Now you have to go and you have to search yourself, you have to find out whether I am the Messiah or not. And just come to me with one thing, either join me or get ready for the hell forever. देखिए ऐ मुसलमानों, ऐ दुनिया के जहां के लोगों, अब आपको ये पूछने की जरूरत नहीं है क्या आप मसीहा हैं, क्या सबूत है, क्या मसीहा है, मेहदी है, ये सारे सबूतों का टाइम गया क्योंकि दावतुल अर्ज़ पीकॉक निकल के मेरे हक में गवाही दे चुका है, एक नहीं कई सौ मरतबे दे चुका है, इसके वीडियोज में अपलोड करके इंटरनेट पर डाल चुका हूँ, सारे दुनिया के कोने कोने से लोग देख रहे हैं. आपको मैंने सबूत दिए कि मसीह दज्जाल मिर्ज़ा गुलाम अहमद खादिनी जमात अहमदिया है, तो आपने इनकार किया. मैंने आपको दलाइल दिए कि मेरा ज़हूर उन्हीं के बनाए हुए सफ़ेद मीनारों पर मीनारतुल मसीह में 1991 में हुआ, पंजाब में खादियान में दमिश्क के मशरक इलाके में जब मैं 18 साल का था, तो आपने इनकार किया. अल्लाहु अकबर. फिर मैंने आपको दलीलें पेश कर दी कि जो जो मेरी लाइफ में हो रहा है, चाहे पुलिस केसेस हो या लड़ाइयाँ हो या मेरा घर को ढा जाना हो, मेरा हिंदुस्तान में आना, मेरे घर के घेराव करना, ये सारी बातें सिंबॉलिक थी जिसका हिंदुस्तान में पूरा नबी की पेशगोयाँ पूरी हुई हैं, तो आपने इनकार कर दिया.
आपने सारे मेरे निशानात का इनकार किया, आपने मसीह दज्जाल का इनकार किया, तब अल्लाह ताला ने आप लोगों को दावत उलट से दवाई दिलवाई, मोर पीकॉक निकला, आप उसका भी इनकार कर रहे हैं, जबकि मैं कुरान और जितनी भी दुनिया में अहदीसें मौजूद है दावत उलट के बारे में सब कलेक्ट करके मैं डाल दिया हूँ इंटरनेट पर, कि वही दावत उलट एक जमाने से मोर था, लेकिन आपको मालूम नहीं था। क्यों नहीं मालूम था? क्योंकि अल्लाह ताला उसको राज रख दिए थे, और वो निकल के मेरे हक में गवाही दिया, एक बार नहीं, दो बार नहीं, 300 से ज्यादा मरतबे, और वही मोर ने उसके साथियों भी गवाही दी है, समझे आप? तो ये निशान पूरा हुआ। अब आपको जब अल्लाह ताला की तरफ से गवाही आ गई दावत उलट की, तो आप बोल रहे हैं नहीं हम नहीं मानते, हम डाउट करते हैं, तो मतलब यह है कि आप जहन्नुम में जाने वाले, आपको एक ऑप्शन बाकी नहीं रहेगा। अगर इसके बावजूद भी आप नहीं मानते तो आप जाओगे जहन्नुम में, आपका रास्ता है जहन्नुम। मुनाफिकून, मुनाफिक हैं आप, क्योंकि ये मैं नहीं, कुरान हदीस कहता है कि दावत उलस की गवाही के बाद जो ना मानेगा, यानी उसका जो सुलेमान अलैहिस्सलाम की रिंग लगी होगी, मूसा अलैहिस्सलाम की लकड़ी, यानी वो जो उसके मोर के पर जो मोर की गवाही का इनकार करते वो जाएगा, वो सीधा सीधा मार्क कर देगा आपको, जहन्नुमी है आप। अब आपको सिर्फ मेरी बैत करनी है। अब आप बोलोगे कि आपका हुलिया देखो नबी की शबाहत नहीं है, अरे उल्लू के पट्ठो मुनाफिकिनो, मैं मुसलमान से नहीं कह रहा हूँ, जो अच्छे वाले ईमान वाले उनसे नहीं कह रहा हूँ, ये उनसे कह रहा हूँ जो जाहिलुन लोग हैं, जो गालियां बदतमीजियां दे रहे हैं, कि ए बेवकूफो, ए गालियां बदतमीजियां देने वालों, ए बदतमीजी करने वालों, अल्लाह के रसूल के साथ, अल्लाह के निशानियों के साथ खिलवाड़ करने वालों, जाहिलो, आप लोगों को कितने बार मैं कह दिया हूं कि मेरी दाढ़ी तो है अल्हम्दुलिल्लाह काफी घनी दाढ़ी है, पूरी दाढ़ी घनी है माशाल्लाह से, लेकिन मेरी शबाहत नबी की तरह नहीं होगी, ये हदीस में आता है, ताकि मैं क्लीन शेवन हूं, लोग मुझे पहचाने पूरी तरीके से, मैं उनमें से एक हूं। मैंने आपको दलाल दे दी हदीस से और कुरान से, फिर आप कोई सवाल उठाते हो, आप मैं अल्लाह का रसूल हूं, आप उसे आप रसूल कैसे हो सकते हैं? यानी अभी अभी आप निकल कर केजी के स्टूडेंट की तरह आ रहे हो और पहला सवाल कर रहे हो, लिहाजा इस सारे सवालों के मैं जवाब पहले ही इंटरनेट पे, यूट्यूब पे, वीडियोस पे दे चुका हूं कि मैं ऐसा ही रहूंगा। अब आपको सिर्फ एक ही बात करना है, दावत उलट की गवाही देखो मेरी बैत करते हो या नहीं, बैत करे तो क्या करना, बैत करने से मेजोरिटी जमा हो जाएगी, कई लोग जमा हो जाएंगे, कई लोग मेरे मानने वाले हो जाएंगे, मेरे हुक्म के ताबेदार हो जाएंगे, क्योंकि अल्लाह का हुक्म है कि अति अल्लाह अति रसूल, मैं नबी नहीं किसी भी कसम का, लिहाजा मैं इकोनॉमिक इक्वलिटी के लिए काम करूंगा, मैं चाहूंगा कि सारे लोग जितने भी मेरी बैत कर लें वो सब के सब जहन्नुम से बचकर जन्नत में जाएं, और सारे लोग एक हो जाए, इस्लामी हुकूमत सारे वर्ल्ड पर कायम हो, लेकिन पीसफुली, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं, कोई खतर हालत के लिए नहीं, जो नहीं आना चाहता उसको जाने दो, वो खुद जहन्नुम में जा रहा है, बल्कि मुनाफिक होकर वो बड़े जहन्नुम में जाने वाला है, हमेशा जलने वाला है, जाने दो, जो आना है आ जाओ। अब आपके पास ये सवाल नहीं रहेगा, भाई आप मसीहा है, कैसे हैं, हम नहीं मानते, हमको समझ में नहीं आया, ये सारी बातें गए, दावत उलट की गवाही देखो, अल्लाह ने आप खुद जिम्मेदारी ले ली है आपके ईमान की, अल्लाह ताला खुद दावत उलट को निकाल के गवाही दिलवाया कि मैं ईसा मसीह मैं अलैहि सलाम हूँ। अब दावत उलट इंसान के जमाने में तो बात करने वाला नहीं था पीकॉक, बल्कि मैं जो बोल रहा हूँ उसका वो सर्टिफिकेशन करा है, बात समझ में आई? कुरान में अल्लाह ताला ने वो बोली सुलेमान अलैहिस्सलाम को सिखाई थी, लेकिन मुझे तस्दीक के लिए निकाला अल्लाह ताला ने, तस्दीक के लिए दाऊद उलस को निकाला मेरे फेवर में, जो मैं स्टेटमेंट बोल रहा हूँ उसका और ट्रांसलेशन कर दिया, उसका गवाही देना मेरी बात पे इस बात की तस्दीक है कि वो वही कह रहा है जो मैं कह रहा हूँ, ये दुनिया से बात कर रहा है, लिहाजा पीकॉक ने गवाही दे दी। अब इस गवाही को देखकर नहीं मानते तो जाओ जहन्नुम में, क्यों, ये मैं नहीं कह रहा हूं, आप जाओगे जहन्नुम में, क्योंकि अल्लाह का फैसला हो गया आपके हक में कि आप मुनाफिक हो। अगर आप हाजी हो, बोलते हो नहीं ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ते हैं, मुसलमान हैं, हम हाजी हैं, हम जहन्नुम में नहीं जा सकते, तो ये आपका गलत अकीदा है, क्योंकि कुरान में अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों को जो ये उतना हो, इतने हाजी होने के बाद, नमाजी परहेजगार होने के बाद ईसा मसीह मेहदी अलैहिस्सलाम अल्लाह के रसूल का इनकार कर दे और दाऊद उलस का इनकार कर दे तो उनको मुनाफिकीन कहा गया और वो जाएंगे जहन्नुम में। तो अब आपको करना यह है कि मुझे देखिए, पूरी कोई भी अगर दुनिया में कोई भी ऑर्गेनाइजेशन चलता है, अल्लाह के रसूल का ईसा मसीह का भी जो है मिशन चलता है, तो फंड्स की जरूरत होती है। तो अब आपको चाहिए, फंड मेरा हक नहीं है,
मेरा अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म है आपको, ये हक है मेरा, मेरा हक ऐसा है कि आपको अदा करना है तो ही आपको जन्नत मिलेगी, ये मेरा माल नहीं है, ये अल्लाह का माल है, लिहाजा अल्लाह और उसके रसूल के रास्ते में माल लगाना आपको लाजिम हो गया है। अगर आपके पास खाने पीने का इंतजाम होके रहने की जगह का इंतजाम है तो आपकी आमदनी का क्या हिस्सा आप अल्लाह के रास्ते में लगा सकते हैं ताकि मैं अपने मिशन को आगे बढ़ा के सारे जहां में पीस लाऊं, सारे जहां में पूरे लोगों को जहन्नुम से बचाने के लिए कोशिश करूं और सबको जन्नत में लेके जाने की कोशिश करूं। आज इतने बड़े बड़े चैनल्स हैं इस्लामिक चैनल्स, तो वो लोग बोलते हैं ज़कात अल्लाह के रास्ते में दीजिए, आप अपना पैसा अल्लाह के रास्ते में लगाइए, तो क्या फिर मैं अल्लाह का रसूल होने के नाते, ईसा मसीह होने के नाते आप पे तो पहला फर्ज है कि मेरी मदद करना। आप बोलेंगे कि हम नहीं करते मदद, तो फिर याद रखिए मैं भी आपकी मदद नहीं कर पाऊंगा जहन्नुम से रोकने के लिए, समझ रहे हैं। एक बड़े बड़े मस्जिदों के लिए चंदे चंदे कलेक्ट होते हैं, चंदों में ही तनख्वाह सबकी जाती है, तो अल्लाह का काम चल रहा है, तो ये अल्लाह के रसूल का काम में अल्लाह का काम होता है, सबसे बड़ा काम होता है। लिहाजा मैं मेरे को आप मजबूत करेंगे और मेरी जमात को मजबूत करेंगे सारे जहां में, तो मैं गलबे इस्लाम कर सकता हूँ और जो दौलत लोग जो मुनाफिकीन लोग अपने कब्जा करके बैठे हैं उसको मैं बांट कर पूरी जगह पर सबको खुश कर सकता हूं ताकि हर इंसान जब सर जमीन पे जन्नत में जा सके, समझ रहे हैं। ये पैसा तो यहीं पर रह जाने वाला है और एक दिन ये पैसे के साथ ही जमीन खत्म हो जाने वाली है, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं उन सोने चांदी रखने वालों को अल्लाह ताला दाग लगाएंगे। अगर आपके पास सोना चांदी है रखा हुआ है तो आप जेवर मत पहनो, दे दो मुझे अल्लाह के रास्ते में ताकि मैं अल्लाह के रास्ते में तबलीग कर सकूं, सारे जहां को एक कर सकूं और पीसफुल इस्लामिक किंगडम फॉर्म कर सकूं, कायम कर सकूं। आप बोलेंगे कि हम नहीं करते तो फिर आपका रास्ता जहन्नुम है। अब आपको एक ही बात मानना है, आप ईमान लाते हो मुझ पर कि मैं अल्लाह का रसूल ईसा मसीह महदी अलैहि सलाम बन के जन्मा हूं, हाँ या नहीं? अगर आप बोलते हैं हाँ लाते हैं तो फिर अपना माल लगाइए। अगर आपको अल्लाह ने माल नहीं दिया, आप बेरोजगार हैं, परेशान हाल हैं, तो सब्र करिए, अल्लाह के रास्ते में खाली तबलीग करिए हमारे साथ। अगर आपके पास माल है तो आप मुझे मेरे साथ लगाइए, नहीं तो यही माल आपको जहन्नुम में लेके चले जाएगा। याद रखिए ये माल आपके अपने बच्चों को पढ़ाने के लिए लगाते हैं, मस्जिदों को लगाते हैं, लेकिन ये अल्लाह के मिशन में लगाएंगे तो ही मिशन आगे बढ़ेगा और अल्लाह ताला जरूर लगाएगा इंशाल्लाह। और जब माल बहुत बढ़ जाएगा और जितना लोगों के पास पैसा रखा हुआ है, दौलतें रखी हुई हैं जो छुपा छुपा के रखे सब बाहर निकल के आ जाएगी, तो फिर हर तरफ मैं जो है विजिटेशन यानी हर जगह एग्रीकल्चर, अच्छे अच्छे बाग, अच्छे अच्छे नेमतें जो है ना इंसान को मिल जाएंगी और इतना माल बढ़ जाएगा कि उस जमाने में कोई ज़कात कबूल करेगा तो सिर्फ गवर्नमेंट को ही कबूल करना पड़ेगा, यानी लोग लाकर ज़कात देंगे तो फिर मेरी इस्लामिक गवर्नमेंट में ज़कात जमा होगी तो उससे फिर अच्छा ही काम किया जाएगा। इतना माल आप मुझे देना लाजिम है कि एक वक्त ऐसा आ जाए कि माल बहुत हो जाए, पैसा बहुत हो जाए, लेकिन सबको ईमान की फिक्र हो और कोई पैसा कबूल करने वाला ना हो, क्योंकि खाने को मिल रहा है, बाग हैं, खेत हैं, अच्छे अच्छे पानी है, दूध है, सब कुछ है, शहद है, बड़े बड़े डॉक्टर्स हैं, बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजी है, सब कुछ काम हो रहा है, पैसा किस लिए चाहिए? किसी के पास पैसा मौजूद है तो सब बंटवारा हो रहा है, बंटवारा होते रहेगा हर जगह, और सबके पास पैसा होगा, सब खुशहाल होंगे, हर आदमी जो है ना कोई चोरी नहीं करना चाहेगा, कोई गलत काम नहीं करना चाहेगा, हर कोई खुश होगा। और हदीस में आता है कि बहुत उम्मत खुश हो जाएगी, ऐसी खुश होगी जो आदम अलैहि सलाम से लेकर अब तक कभी नहीं हुई। लिहाजा आप शुरू में माल लगाओगे तो ये माल पलट के आप ही के पास आने वाला है, आप ही की औलाद के पास आने वाला है। ये माल पूरा लेकर तो मैं खाना नहीं खा लूंगा, बिरयानी नहीं खा लूंगा और कोई फल देंगे उतना ही खाऊंगा जितना मुझे मेरे बच्चों को जरूरत है। इंशाल्लाह हम जो है पूरी कोशिश करते हैं कि फजूलियात में ना जाए पैसा किसी का। लिहाजा सारा माल जमात अहमदिया जो खब्जे में बैठी है वो सारा माल मेरा है, अल्लाह और उसके रसूल का है, उस क्योंकि उन लोगों ने जो कमाया है वो पूरा माल जो जमा किया है वो महदी अलैहिस्सलाम की चाहत में जमा किया है अल्लाह के जो, तो वो सारा माल मुझे चाहिए। लिहाजा आप लोग पूरे मेरे साथ हो जाइए, एक जैसे पेड़ होता है, छोटा पेड़ होता है, उसको पानी डाल डाल के मेहनत करके बड़ा करते हैं, तो एक दिन पेड़ बढ़ जाता है और सारे फ्रूट्स आप ही को मिलते हैं खाने के लिए। उसी तरीके से महदी अलैहिस्सलाम
ईसा मसीह को सपोर्ट करना, पेड़ को मजबूत करना, ये आप पर फर्ज है ताकि इसके फल आप ही खाएं, आप ही की औलाद खाए और सब लोग जन्नत में हमेशा हो जाएं। ये अब दावतुलर्स की गवाही यानी पीकॉक की गवाही आ गई है। इसको देखकर भी अगर आप ईमान नहीं लाते तो आप जिद्दी हैं, जालिम हैं और अल्लाह के दुश्मन हैं, अल्लाह के अंबिया अलैहिस्सलाम के दुश्मन हैं। लिहाजा आप ईमान लाते हैं या नहीं? अगर ईमान लाते हैं तो मुझे कांटेक्ट कीजिए, मैंने अपने वीडियो दिया है कि मुझे कैसे कांटेक्ट करें। आपको जो है ना पहले मेरे से पर्सनली मुलाकात से पहले आपको कुछ फंड अल्लाह के रास्ते में लगाना होगा, और जिसके पास पैसा नहीं है वो सब्र करें और अल्लाह से दुआ करें और वैसे ही बैत कर लें बगैर पैसे के, और जिसके पास पैसा है वो पैसा लगाएं, मेरा अकाउंट नंबर लें, मेरे फॉलोअर्स का अकाउंट नंबर लें, उसमें दाखिल करें पैसा, और जब कंफर्म ये हो जाएगा कि आप सही है, कोई शर्म करने वाली शख्सियत नहीं है, तो वेरिफिकेशन के बाद आपको मुलाकात के लिए भी मैं टाइम दूंगा पर्सनली इंशाल्लाह, क्योंकि उस पैसे में से सिक्योरिटी का इंतजाम भी रखा जाएगा और फिर सबको मैं मुलाकात के लिए शर्फ हासिल करवाऊंगा इंशाल्लाह। याद रखो 1400 साल से लोग तरस रहे थे अल्लाह के रसूल का चेहरा देखने के लिए, और मैं ईसा मसीह अल्लाह का रसूल आया हूँ, महदी अलैहिस्सलाम। ईसा मसीह अल्लाह का रसूल ही तो है ना, महदी अलैहिस्सलाम जो मैं जन्म लेके आया हूँ। लिहाजा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है, उनके बाद कोई नबी नहीं। मैं अल्लाह नहीं, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, याद रखो। अब आपके पास कोई सवाल जवाब नहीं रहेगा। अभी भी लोग कॉमेंट्स दे रहे हैं, जाहिल के कॉमेंट्स की मेरे पास कोई परवाह नहीं, क्योंकि मुनाफिक के कमेंट्स, जाहिल के कमेंट्स उन्हीं के गले में पड़ने वाले हैं। खाबिल लोग अपना माल और जान लगाओ अल्लाह के रास्ते में, नहीं तो यही माल और जान आपके ऊपर विवाद बनेगा। बड़े बड़े तंजीमें बैठी हैं, सारे तंजीमों को पैसा देना अभी लाजिम नहीं, मुझे देना लाजिम है आप लोगों को। सारे तंजीमें बड़ी बड़ी प्रीचर्स बैठे हैं, बड़े बड़े चैनल्स चल रहे हैं, उधर आपको जकात का पैसा उधर देना उतना जरूरी नहीं है, इधर देना मेरे पास जरूरी है, ये अल्लाह का हुक्म है। क्योंकि वो लोग कितना भी कर लो इस्लाम को एकदम गायब नहीं कर सकते। यहाँ पर सिर्फ मेरा आना ये साबित कर देता है कि मैं मसीह मेहदी अलैहिस्सलाम हूँ, तो सारे मुसलमान एक हो जाएंगे, सारे फिरके का खात्मा होगा, पूरे फिरके एक ही हो जाएंगे, एक ही जमात हो जाएगी, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत की जाएगी और गलबे इस्लाम हो जाएगा। मैं आया हूँ एक लोहार की 100 सुनार की। अब आप सुनार को 100 बार भी देंगे, 1000 बार भी देंगे, 1,00,000 बार भी देंगे तो उतना फायदा नहीं है, यहाँ पर थोड़ा सा भी देंगे तो बहुत बड़ा फायदा है, क्योंकि सारा खलबा इस्लाम हो जाता है, लोगों को यकीन आ जाएगा कि अल्लाह का रसूल ईसा मसीह आ गया, अल्लाह का वादा था, दावत उलर्स निकल गया, अल्लाह का वादा था, अल्लाह का वादा है क़यामत भी आएगी, अल्लाह का वादा है कि दोज़ख में जाएंगे, जहन्नुम में जाएंगे ना मानने वाले, अल्लाह का वादा है कि जन्नत में जाएंगे, अल्लाह का वादा था पूरा हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का माल है, अल्लाह की दौलत है, अल्लाह के रास्ते में लगा दी जाए। लिहाजा आ जाओ मेरी तरफ और मेरे साथ ज्वाइन कर लो, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। अगर नहीं करोगे तो याद रखो मैं पैसे का लालची नहीं, लेकिन आप बड़े बड़े प्राइम मिनिस्टर को, मिनिस्टर को पैसा देते हैं, चंदे देते हैं बड़ी बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज को, तो क्या वो लोग पैसे के लालची होते हैं? हाँ वो लोग हैं लालची, क्योंकि वो लोग आपका कभी भला नहीं कर सकते, क्योंकि अल्लाह का घर भी बगैर पैसे के नहीं बनता, हज भी बगैर पैसे के नहीं होता, तो अल्लाह के रसूल का मिशन भी बगैर पैसे के नहीं होता। मेरा मिशन ये है कि सारे जहां में इकोनॉमिक इक्वलिटी आ जाए, हर आदमी को काम रहे, हर आदमी को 2-3 घंटे कम से कम काम रहे और हर आदमी पीसफुल जिंदगी गुजारे, हर आदमी को रिस्क मिले और अच्छा मिले, और लोग खजाने जो अपने पास छुपा के रख लिए हैं, बड़े बड़े मकान बना के बैठे हैं, और कई ऐसे मजलूम हैं जिनके पास रहने के लिए जगह भी नहीं, उनको तो प्लेटफॉर्म पे भी सोने नहीं दिया जाता, उनको तो रोड पे भी नहीं सोने देते, ऐसे हजरात जिनके पास कपड़े तक नहीं है, शर्म आनी चाहिए लोगों को। ये सिर्फ ईसा मसीह मेहदी अलैहिस्सलाम के मिशन को ज्वाइन करने से ये मामला हो सकता है, क्योंकि बड़े बड़े उलमाए दीन काम कर रहे हैं, बड़े बड़े तंजीमें काम कर रहे हैं, लेकिन ये सारी तंजीमें उलमाए दीन मिलकर भी ईसा मसीह मेहदी अलैहिस्सलाम नहीं बन सकते। मैं हूँ ईसा मसीह मेहदी अलैहिस्सलाम और मेरा हुक्म चलेगा वर्ल्ड पे इंशाल्लाह, क्योंकि अल्लाह का हुक्म है ईसा मसीह मेहदी अलैहिस्सलाम को फॉलो करो, अल्लाह के रसूल को अल्लाह के रसूल, वरना जहन्नुम में जाएंगे सब। लिहाजा मैं अल्लाह के सारे बंदों का चाहने वाला हूँ, खास तौर से सब बंदों का जिनके साथ नाइंसाफी हो रही है, पूरी तरीके से शराब को बैंड कर दिया जाएगा, पूरी तरीके से जिना को बैंड कर दिया जाएगा, पूरी तरीके से ब्लैक मनी को बैंड कर दिया जाएगा इंशाल्लाह, पूरी तरीके से फाहिशा फिल्में वगैरह सब बैंड हो जाएंगी, पूरी तरीके से
चोर बाजारी बंद हो जाएगी, पूरी तरीके से लोगों को जमीन इक्वली बांटी जाएगी, हर इंसान को घर होगा रहने के लिए, हर इंसान को जो है सर जमीन के ऊपर जो जो मेरे फॉलोअर्स होंगे सबको जो है ना काम रहेगा, दो तीन चार घंटे का ही सही, हर आदमी एजुकेशन में पढ़ के आगे निकल सकेगा, कंपलसरी नहीं होगा कि एंट्रेंस टेस्ट दे तो एग्जाम में पास होंगे। ये बार बार जो है ट्रेन के साइरेंस डिस्टर्ब करते हैं, सॉरी फॉर दैट। लिहाजा ये जरूरी नहीं होगा कि नहीं आप इतना पैसा देंगे तो ही डॉक्टर बनेंगे, इतना पैसा देंगे तो इंजीनियर बनेंगे, नहीं, सब कुछ फ्री हो जाएगा इंशाल्लाह, क्योंकि मार इतना बढ़ जाएगा, ब्लैक मनी पूरी इतनी आ जाएगी कि आदमी जो है शौकिया पड़ेगा, शौकिया काम करेगा अल्लाह के वास्ते। लिहाजा मुझे मजबूत करना यहाँ पर फर्ज है, अगर आप मुसलमान हो तो मेरी बैत लाजिम है। अब आप बैत करते हो मेरी अपने जानो माल के साथ, पैसे के साथ, हाँ या नहीं? आप बोलेंगे नहीं करते तो जहन्नुम के लिए तैयार हो, तो अल्लाह की कसम है आपको कभी जन्नत नहीं मिलेगी अगर आप मेरी बैत नहीं करेंगे और अल्लाह की निशानी की तस्दीक नहीं करेंगे और मेरा साथ जानो माल नहीं लगाएंगे, तो अल्लाह की कसम है, ये अल्लाह का वादा है कुरान पाक में, ये अल्लाह का वादा है अंबिया अलैहिस्सलाम से कि आपको जन्नत कभी नहीं मिलने वाली। और अगर आप मेरी बैत करोगे, मेरे साथ जानो माल लगाओगे और अपने बच्चों को पढ़ाना हद तक पढ़ाओ, ज्यादा पढ़ाओ मत, कुछ पढ़ के हासिल होने वाला नहीं, जन्नत नहीं मिल जाने वाली। इल्म का हासिल करना भी बड़ी अच्छी बात है, और वो भी पढ़ाओ जो जरूरत है, लेकिन मेरे हुकूमत में भी बड़ी से बड़ी पढ़ाई होगी, फ्री होगी इंशाल्लाह। और याद रखो, बड़े बड़े महल बनाने से आपको जन्नत नहीं मिल जाएगी, बड़े बड़े घर बनाने से, शादी खाने बनाने से आपको जन्नत नहीं मिल जाएगी, मेरे साथ ज्वाइन होना है लाजिम आपको, अल्लाह की कसम है, मेरे साथ ज्वाइन होंगे तो आपको जन्नत पक्की। अल्लाह के नबी का वादा है कि जो ईसा मसीह के साथ ज्वाइन होंगे उसके लिए दोजख की आग को हराम कर दिया गया है। अपनी जानो माल लगाना है, मैंने भी अपना जानो माल लगा दिया है अल्लाह के रास्ते में, आप लोग भी लगाइए। अब मेरे पास जो है अल्लाह के काम के अलावा और कोई दूसरा काम करने का तरीका नहीं है, मैं नहीं कर सकता दूसरा काम, क्योंकि मेरा काम ही खिदमत खल्क है, मेरा काम ही खुदमत इस्लाम है, मेरा काम ही सारे जहां को एक करना है, मेरा काम ही सारे ब्लैक मनी वालों को तबाह करा के अल्लाह के रास्ते में लगाना है, सारे जहां के बड़े बड़े खरबोपतियों को मेरे पास आना है। इसमें आप मेरा साथ देते हो, हाँ या नहीं? अगर आप देते हो तो अल्लाह के सच्चे बंदे हो, मुसलमान हो, मोमिनिन हो, अगर नहीं तो अल्लाह की कसम है, मेरी बद्दुआ है ऐसे लोगों को, और अल्लाह की भी बद्दुआ है कि जहन्नुम में जाएंगे। याद करो वो दिन जब आप दुआएं करते थे अल्लाह से कि अल्लाह मुसलमान को खालिब कर दे, अल्लाह हमें जन्नती बना दे। आज अल्लाह ताला ने कोई दुआएं सुनी हैं और वक्त आ गया है, लिहाजा आप लोग मेरे साथ हो जाइए। आप लोग कोई ऐसी तंजीमों को पैसा देना बंद कर दीजिए, दीजिए थोड़ा थोड़ा दीजिए, लेकिन ज्यादा मुझे दीजिए, ताकि मैं करूँगा तो मैं सारे के बड़े बड़े चैनल्स वालों को भी पूरी एक मुश्त करके, एक मजबूत करके, एक ही ग़लबे इस्लाम के लिए काम करवाऊंगा इंशाअल्लाह। और आप लोगों को भी मिलेगा बहुत कुछ। मुझे मजबूत करना है तो मेरे जमात को मजबूत करना है तो आपको सारे फितनों का खात्मा हो जाएगा, सारे फिरकों का खात्मा हो जाएगा, लेकिन बगैर हथियार के, सिर्फ तबलीग से। सारे फिरकों का खात्मा ऐसे होगा जैसे मेरा फिरके में लोग शामिल होते जाएंगे मेरी जमात में, हर फिरके में से तो मेरा फिरका एक जन्नती हो जाएगा। ये हदीस से, कुरान से साबित है। और जितने लोग इनकार करेंगे वो काफिर हो जाएंगे, सारे तंजीमों को बैन कर दिया जाएगा, सिर्फ मेरी एक तंजीम आगे चलेगी इंशाअल्लाह। ये अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह की शरीयत है, ये मेरा मैसेज सारे तंजीमों को है, इस्लामी सारे तंजीमों को है। काइंडली बेरिज सारे बड़े बड़े उलमाए दीन इसमें वक्त निकाल के मेरे साथ हो जाए, अल्लाह का हुक्म है। और जमात अहमदिया मिर्ज़ा गुलाम अहमद खादिनी की जमात अहमदिया, जो मिर्ज़ा मंसूर अहमद को और उसकी जमात को मैं कहता हूँ कि पूरी मेरा नाम पे तुम लोगों ने जो जो पैसा वसूल किया है, मेरे नाम पे जो जो सेंटर्स बनाए सारे वर्ल्ड में अल्लाह के नाम को लेकर धोखा देकर लोगों को, मेरी कौम को मुझे वापस करो फौरी, मेरी कौम जमात अहमदिया को पूरी मेरी वापस करो, और तुम लोग भी सरेंडर करो और सारी दौलत मेरे अंडर में करो और मेरी ही इस्लामी हुकूमत होगी सारे वर्ल्ड पर। और इंशाल्लाह मेरे इंतकाल के बाद मेरी औलाद खलीफा बनेंगी इंशाल्लाह। मैंने अल्लाह से दुआ की है और ताकि अहले बैत का रोब जहाँ पे हमेशा रहे जब तक के दुनिया रहे, ताकि लोग वफादार रहें और फिर ग़लबे इस्लाम हो और हमेशा इस्लाम पर ग़लबा रहे जब तक अल्लाह चाहे, फिर सारे मोमिनीन ख़त्म हो जाएंगे, फिर मरेंगे, फिर जन्नत के लिए उठेंगे और कई लोग जन्नत में चले जाएंगे।
कई लोग जो मुनाफिकी होंगे बुरे होंगे दोजख में चले जाएंगे, ये मेरी दावत है, अल्लाह की कसम है। अब आप बुरे कमेंट्स दे रहे हो तो अपने आप के लिए दो, अगर आप ईमान लाते हो मेरे साथ तो मेरे साथ ईमान लाना लाजिम। एक शख्स बाज हजरात ये बोले कि हम जहन्नुम में जाना पसंद करेंगे लेकिन तुम्हारे पे ईमान लाना नहीं पसंद करेंगे, तो ये वही बात हो गई कि शैतान बोला तकबर की आय अल्लाह मैं जहन्नुम में जाना पसंद करूंगा लेकिन आदम अलैहि सलाम को सिज़ा नहीं करूंगा, क्योंकि उसमें अना आ गई, वो समझा कि आदम अलैहि सलाम हकीर है, तकबर किया उसने, लिहाजा वो तकबर आप कर रहे हो मेरे हुलियों को देखकर, मेरे अरबी ना बात करने को देखकर आप लोग जो तकबर कर रहे हो, अपनी अना कर रहे हो, आप नफ्स की पैरवी करो, आप भी जाओगे जहन्नुम में शैतान के साथ इब्लीस के साथ, याद रखो। लिहाजा ये अल्लाह की आजमाइश में बहुत बड़ी बहुत बड़ा फितना हूं मैं, यानी आजमाइश के माने फितना होते हैं। मसीह दज्जाल भी फितना था, मसीह दज्जाल मिर्ज़ा गुलाम अहमद खादिनी जमात अहमदिया पे बैत कर लेंगे तो जाएंगे जहन्नुम में, दुनिया में जन्नत मिलेगी, और मेरे पे बैत करेंगे तो दुनिया में भी जन्नत मिलेगी, आखिर में भी जन्नत मिलेगी, मुझे मानेंगे तो जन्नत में जाएंगे, मुझे मेरा इनकार करेंगे तो जहन्नुम में जाएंगे, और मसीह दज्जाल मिर्ज़ा गुलाम अहमद खादिनी जमात अहमदिया को मानेंगे तो जहन्नुम में जाएंगे और दुनिया में भी अब जलील होंगे क्योंकि उनकी जलालत का वक्त आ चुका है। मेरी बैत करना लाजिम है, मेरी बैत करने वाला, मेरे साथ होने वाला, मददगार होने वाला वो जन्नत में जाएगा, ये अल्लाह का वादा है। अल्लाह के वादे के हिसाब से अल्लाह ने पूरे वादे किए, अब अल्लाह ताला का वादा हो चुका है, मेरे साथ हो जाओ मेरे भाई और बहनों, समझने की कोशिश करो, ये अल्लाह का मिशन है, हुक्म है आपको अल्लाह का, नहीं तो इनकार करेंगे तो जहन्नुम में जाओगे। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। आज 10 फरवरी 2016 है, रात के 9 बज रहे हैं।